नमस्कार दर्शक बंधु ब्रूडिंग रूम रे तो चाषी भाई मैंने जानते हो कि अजाणते हो गुड़ाए भूल करते से भितर आज गोटे भूल ओवर क्राउडिंग माने गहली कुकुड़ा को लेकर तो जदि आपणकर कुकुड़ा 30 दिन होती शीत दिन ब्रूडिंग चलती ताले आप 0.55 माने पाखापाखि 1000 स्क्वायर फिट रे 1700 पर्यंत बाड़ रखु आपको एत समस्या देखादेवनी किंतु आपको जब यही प्रकार जब ब्रूडिंग आपको फिल होची ताले जानी जानतु जे आपणकर ब्रूडिंग ओवर क्राउडिंग होगी माने पाखापाखि कह मोर 0.4 रे वर्तमान एबे अच्छी माने कह गले 1000 स्क्वायर फिट रे मोर 2200 कुकुड़ा एबे वर्तमान को अच्छा जोड़ा कि रहा कथा नुह किंतु एडार मु मैनेजमेंट बहुत स्ट्रांग करछि जो सकाशे मते प्रॉब्लम आसीनी किंतु आपनकर हुए तो मोडालिटी आसीपारे आउ जदि खरा दिन वर्षा दिन ब्रूडिंग चलछि ताले जदि मासकर छुआ हेलानी आपनकर ताले पाखापाखि 1000 स्क्वायर फिट रे 1600 माने पाखापाखि सही 0.6 रो स्पेस जब देबे ताले आपनको एते समस्या देखा देबनी तो आपण एभली ओवर क्राउडिंग मैनेजमेंट ठीक ठाक करंतु नचेत आपनकर कोन हबो ना आमे गुडाई चाषीकर देखिछु रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम आसूची आपन किसी सिम्पटम्स नथियो किसी प्रॉब्लम नथियो बाड आपन मरथिबो जोड़ा कि आम कहू ओवर क्राउडिंग आउ एटा समस्या केतବେଳେ देखा देबो ना जेतବେଳେ आम एई प्रकार आपन जो एबे वीडियो रे वर्तमान देखुचंती एई भली आपनकु जदी रहूची तो सर्वदा आपन चेष्टा करिवे खई जेमि आपनकर सबुबले सुखिला एमती रोथार अच्छी गंध जमी न होतार अच्छी आ भेन्टिलेसन्स को आप रखिए जमीक आपन को प्रॉब्लम आसोनी आ गोटे मसर कुकुड़ा होगा माने एत आम टेम्परेचर्स को लेकर इश्यूज रुएनी किंतु जदि आप टेम्परेचर इश्यूज रोचे आप जो ग्रीन नेट आसूची मार्केट रे से ग्रीन नेट टाक आप चाहिए लगे पारे पर्दा आकार जहाँद्वारा कि आमर बहुत भल से मेंटेन हो रही है।